हे दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसा गैजेट दिखाने वाला हूं, एक ऐसी एक्सेसरी दिखाने वाला हूं जिसे यूज करके आप लोग मुझे थैंक यू बोलते हुए नहीं थकेंगे। तो काफी कमाल की एक्सेसरी है और आपके स्मार्टफोन की केबल्स को बहुत ज्यादा प्रोटेक्ट करने वाली है। तो दोस्तों इसे बोलते हैं हम केबल प्रोटेक्टर्स। तो ये करती क्या है, आपके फोन की जो केबल्स होती हैं वो टूट जाती हैं, वो ब्रेक हो जाती हैं। और सिर्फ एक नहीं है, हर स्मार्टफोन के साथ ऐसा सीन है, हर स्मार्टफोन के साथ ये होता है। चाहे आप आईफोन यूज कर लीजिए, इवन कोई भी प्रीमियम डिवाइस यूज कर लीजिए, उसकी केबल टूटती जरूर है। बट ये जो केबल प्रोटेक्टर है ये प्रोटेक्ट करता है केबल टूटने से। तो इसका नाम ही केबल प्रोटेक्टर है, तो आप नाम से पता लगा सकते हैं और ये सच में काम करता है। इनफैक्ट मैं ये वाला केबल प्रोटेक्टर खुद अब तकरीबन 11 से अब समझ लीजिए 1 साल से यूज कर रहा हूं इस केबल प्रोटेक्टर को। बट मैंने इसे कभी रिव्यू इसलिए नहीं करा क्योंकि मुझे लगा ये सच में यूजफुल प्रोडक्ट है या नहीं। बट अब जबकि मैं खुद इसे 1 साल से यूज कर रहा हूं तो मुझे पता है कि ये सच में काम करती है और आपके केबल्स को टूटने से बचाती है। तो आप देख सकते हैं काफी छोटा सा एक्सेसरी है, ये सिर्फ 2 पीसेस में आता है। जब आप इसे परचेज करेंगे तो आप ये 150 रुपीज या 100 रुपीज में आपको मिल जाएगा। इतने की तो आप एक चॉकलेट भी खा लेते हैं पूरे दिन में। तो इससे अच्छा है कि आप एक केबल प्रोटेक्टर यूज करें ताकि आपको 500-1000 रुपए खर्च ना करने पड़े हर 6 महीने में, हर 3 महीने में एक नई केबल खरीदने में। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, आपकी ओरिजिनल केबल को प्रोटेक्ट रखती है और साथ ही में आप इसे कहीं भी ट्रैवल कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी आपकी केबल को बल्कि नहीं बनाता, बिल्कुल भी हैवी नहीं बनाता। और सबसे अच्छी चीज़ है, देखने में भी आपकी केबल सारी केबल्स में अलग लगती है ताकि आप पहचान पाए कि केबल प्रोटेक्टर जिस केबल पे लगा हुआ है वही आपकी केबल है। तो देख सकते हैं काफी छोटा सा गैजेट है, सिर्फ 2 हिस्सों में आता है। पहले अंदर वाला पीस आप इसमें लगा सकते हैं, उसके बाद ऊपर से ये लगा सकते हैं। अब ये करता क्या है, आप इसे जब भी वॉल सॉकेट में लगाएंगे ये अडेप्टर में, तो ये जो केबल यहाँ से मुड़ जाती है वो ये मुड़ने से बचाता है, मुड़ने से प्रोटेक्ट करता है। तो इस वजह से आपकी केबल टूटने से बच जाती है। अब आप इसे बोलेंगे हम खरीदे कहाँ से, तो आप इसे डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं amazon.in से। लिंक मैं नीचे दूंगा वीडियो के, तो आप वहां से जाके डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आप सभी को ये एक्सेसरी काफी पसंद आई है। वीडियो भी पसंद आई है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं रोजाना आप सभी के लिए ऐसी इनसेन वीडियोस लाता रहता हूं। तो दोस्तों मेरा नाम है प्रिंस, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलता हूं एक और नई और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।